अगर आप भी वायरल साउंड इफेक्ट ढूंढ रहे हो ना, तो आज की ये वीडियो मिस मत करना, क्योंकि जो साउंड मैं देने वाला हूँ उसी से क्रिएटर्स लाखों व्यूज ले रहे हैं। पहले ये साउंड ध्यान से सुन लो, फिर मैं बताऊंगा इसे डाउनलोड कहाँ से करना है। और हाँ, ये साउंड अभी फ्री में मिल रहा है, बाद में मिलना मुश्किल होगा। अभी चैनल सब्सक्राइब करो, क्योंकि सारे वायरल साउंड आपको मेरे टेलीग्राम पर मिलेंगे बिल्कुल फ्री। टेलीग्राम लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहां से डायरेक्ट डाउनलोड कर लेना।